हे गाइस, वेलकम टू द चैनल। तो चलिए देख लेते हैं रियाज अली, रिजा, अफरीन और अनुष्का सेन की लास्ट 24 आवर्स की सारी अपडेट्स इसी वीडियो में। तो रियाज का आज आने वाला है सॉन्ग, उसके बारे में भी बताएंगे आपको। पहले देखिए रियाज का नया लुक। होप यू लाइक इट, अमेजिंग। ये पार्टी टाइम का है। और ये देखिए आज 11 बजे रिंगटोन रिलीज हो रहा है, डोंट मिस इट। Riyaz there. Amazing. तो रियाज की मस्ती आपको कैसी लगी? पार्टी में बहुत सारी मस्ती की है रियाज ने, लाइक द मैक्सिमम एवर। ये नया सॉन्ग रियाज का आया है पूरी शेक पर विथ अवनीत कौर। गजब। कुछ लोग पूछ रहे थे कि रियाज अली बूटी शेक में क्यों नहीं है, क्योंकि इसमें टॉनी कक्कर है इसलिए। ये देखिए रियाज अली और अंशुल गर्ग। न्यू लुक, सारे धांसू लुक होते हैं रियाज अली के। दिल्ली में देखिए इनका सेलिब्रेशन चल रहा है। ऑलवेज बिजी गाय रियाज। और ये देखिए फैंस इनको घेर लिया है। और ये मेमोरीज हैं 16 फरवरी 2019 की। होप यू लाइक इट। और आज 11 बजे आ रहा है रिंगटोन, डोंट मिस इट। इट इज ओनली फॉर यू गाइज। अमेजिंग सॉन्ग टेलर्ड फॉर यू। अब देखते हैं कुछ रिजा अफरीन की अपडेट्स। चलिए, तो रिजा अफरीन दिख रही है आजकल बहुत ज्यादा जुनैद मलिक के साथ। क्या लगता है आपको, इन दोनों का बॉन्ड काफी स्ट्रांग हो रहा है? कैन दे बी कपल? अगर आपको लगता है रिजा जुनैद की कपल बन सकती हैं, सो डू लेट अस नो इन द कमेंट बॉक्स। अगर आपको ये जोड़ी पसंद आ रही है तो अमेजिंग। और ये देखिए रिजा तो नहीं है, अनुष्का सेन है playing with Sindra. Feels you guys amazing Anushka, super. ये मोमोज है, ये हम है और ये हमारी पार्टी हो रही है। Aditi, Kunj and Rohan, they're actually my siblings. So I just want to say thank you guys. You guys are so sweet and so wonderful. You guys are my siblings for life. Hi guys, Super. I hope you guys are So having do not fun miss watching it. Crash. Crash is This video coming is dedicated every to time all on my siblings. ALT Balaji. So as you all know that I don't have siblings, So but in this don't show miss while any shooting I episode there. found 3 Z5 siblings, पर भी which आ is रहा है। और इसकी IMDb रेटिंग भी काफ़ी बढ़िया, 9.7 की, विच इज़ लाइक आउट ऑफ 10 अगर आपको 9.7 मिल रहा है ना, सो दैट इज़ कंसीडर्ड प्रीटी गुड। तो क्रैश को इतनी बढ़िया रेटिंग मिली है। अंग्रेजी भैया। Scene from Crash we already seen. गजब। तो ये पूरी टीम है क्रैश की मेन थीम। गजब। ऑलराइट गाइस, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को आपने सब्सक्राइब कर ही दिया होगा। बाय बाय एंड टेक केयर, सी यू ऑल।